राधे राधे एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर अनबॉक्सिंग वीडियो। साथ में अनबॉक्स करते हैं कुछ पार्सल्स जो अभी अभी मुझे रिसीव हुए। मतलब कुछ पीआर पार्सल्स भी है आई गेस, क्योंकि मेरे को जहाँ तक याद है कि मेरे को फ्रेंड ने अप्रोच किया था फॉर अ पीआर। तो देखते हैं कि क्या है क्या नहीं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये वाला पार्सल ये मैंने आज जैसे नवरात्रि आ रही है फेस्टिवल्स आ रहे हैं, तो पूजा पाठ वगैरह के पर्पज से मैंने ये जो घी की दिए वाली जो बत्ती होती है ना, वो मंगाई थी कि वे डेली पर्पस में घर में यूज करने के लिए। और ये बहुत अच्छी है, मैं यूज कर चुकी हूँ, इसलिए पार्सल पहले ही ओपन हो रखा है। और इसके अंदर टोटल ये मेरे 100 पीस का सेट था, इससे 2 बॉक्स थे, 50-50 पीसेस का ईच बॉक्स है, तो आप आराम से इसको यूज कर सकते हैं। 50 पीसेस एक में है और बहुत अच्छी क्वालिटी की है। और मतलब इसको आप आराम से अपने घर में अपने फेस्टिवल सीजन में यूज कर सकते हैं। चाहिए हो लिंक चाहिए हो कमेंट कर देना, या नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। मोस्टली लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल होते हैं, अगर नहीं है आप कमेंट करोगे तो डेफिनेटली आपको लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट इस पार्सल की बात करते हैं। तो इस पार्सल को भी हम खोल के देखते हैं कि इसमें क्या है। यार देखो हालत देख लो, मैं अभी आपके सामने ही अनबॉक्स कर रही हूँ, लाइव अनबॉक्सिंग है और फिर भी देख लो हालत कैसी आई है यार। इतनी गंदी पैकेजिंग, छी यार। मीशो वाले ना कभी कभी तो हद कर देते हैं, कैसी पैकेजिंग है यार। और ये मैंने मंगाई थी ड्राई फ्रूट बर्फी। ये देखो, देखने में अच्छी लग रही है बट स्मेल बहुत गंदी आ रही है यार इसमें। और क्वांटिटी में मेरे को बहुत कम लग रही है ये। एक्चुअली इसके अंदर होनी चाहिए थी 500 ग्राम, इफ यू कैन सी, बट इन वेट और इन क्वांटिटी मुझे किसी भी एंगल से 500 ग्राम तो नहीं लग रही। बाकी देखते हैं कि क्या है क्या नहीं। मैं इसको जरूर चेक करवाऊंगी कि पूरे 500 ग्राम है या नहीं है। नेक्स्ट पार्सल की बात करते हैं। इसमें कुछ खरखर खरखर बज रहा है, देखते हैं अंदर क्या है क्या नहीं है। तो बहुत दिनों बाद यार अनबॉक्सिंग करने का मन कर रहा था और मन से कर रही हूँ यार आज मैं अनबॉक्सिंग। अच्छा, तो ये हैंगे खट्टा मीठा पैकेट। खट्टा मीठा नमकीन होती है ना, ये उसके पैकेट है पूजा कंपनी के। मैंने ऐसे 200 ग्राम वाले 3 पैकेट्स मंगाए हैं। अब फेस्टिवल सीजन आ रहा है यार, घर में गेस्ट आएंगे जाएंगे, और अपने नॉर्मली अपने खाने के लिए भी यार नमकीन वगैरह तो किसको नहीं पसंद, और फेस्टिवल्स में तो इनका मजा ही अलग होता है। तो मैंने टोटल 3 पैकेट्स मंगाए थे अपने घर के लिए, कि मैंने कहा कि भाई बड़ा पैकेट लेने में मेरे को ये डर लगता है कि ये सिल जाएगी, तो मैं छोटे छोटे पैकेट लेना प्रेफर करती हूँ, ताकि एक पैकेट खोला फिर वो खत्म हो गया तो दूसरा खोल लिया फिर तीसरा खोल लिया, तो उससे ना क्या होता है सिलने का जो पर्पज होता है, जो रीजन होता है वो खत्म हो जाता है और टेस्ट जो है वो एकदम परफेक्ट बना रहता है। तो मैंने ये 3 पैकेट्स मंगाए थे। नेक्स्ट पार्सल की बात करते हैं। ये थोड़ा बड़ा सा पार्सल है, ज्यादा हैवी वेट में नहीं है, और टू बी ऑनेस्ट सच्ची बताऊं मुझे नहीं पता इसमें क्या है, मेरे को याद ही नहीं मैंने क्या मंगाया था क्या नहीं मंगाया था। खोल के ही पता चल पाएगा कि इसमें एक्चुअल में क्या आया है। ये अनबॉक्स यहाँ से होगा। भाई ये मैं सोच रहा मैं नीचे के नीचे खोल रही हूँ तो वही कुछ गड़बड़ कर दूंगी, आपके साथ ही अनबॉक्स कर रही हूँ। मैं लाइव अनबॉक्सिंग करती हूँ, कोई चीटिंग नहीं करती हूँ और ऑनेस्ट रिव्यूज आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यार ये अच्छा, ये मैंने मंगाए थे वासु के लिए वेफर्स। वासु को ना वेफर्स बहुत ज्यादा पसंद है, वो बहुत खुश होके खाता है। आई नो आप में से बहुत लोग मुझे कहेंगे कि इतने छोटे बेबीज को ये सब चीजें नहीं देनी चाहिए या उनको मीठा नहीं देना चाहिए और नहीं करना चाहिए, बट मैं क्या करूं यार। मेरे ना वासु को एक दिन मेरे डैडी ने खिला दी और डैडी को खिलाने के बाद उसका जो एक्सप्रेशन था और जो उसको पसंद आया वो बहुत अल्टीमेट था। तो मैंने इसीलिए वासु के लिए मंगाई है। ये देखिए ऐसी ऐसी इसके अंदर टोटल मैं बताऊं तो 26 है, इतनी बड़ी बड़ी आप देख सकते हो। ये ऐसी 26 इसके अंदर मुझे रिसीव हुई है, बहुत अच्छी है। टेस्ट मैं पहले कर चुकी हूँ, मुझे पता है ये अल्टीमेट है, बहुत डिलीशियस होने वाली है और मेरा वासु इसको बहुत खुश होकर खाता है। और पता है सच्ची सबसे अच्छी बात बताऊं, ये नॉर्मल वेफर्स नहीं है, ये ज्वार और बाजरा के बने हुए मिलेट वेफर्स है।
तो बच्चों के लिए बहुत सेफ रहने वाले हैं। और इसके अंदर ना ग्लूटीन है, मैदा नहीं है, व्हीट नहीं है, और बहुत कुछ है, काफी अच्छे इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स है। मैं पहले सारे चेक कर चुकी हूँ, उसके बाद मैं वासु को दे रही हूँ। और टेस्ट भी बहुत अच्छा है, कहीं से पता नहीं चलता है कि हाँ कुछ डिफरेंस है, बट जो भी है बहुत ज्यादा अच्छा रहने वाला है। ये आप लोग भी चाहो तो अपने बेबीज को ये दे सकते हो, जो नहीं छोटे बेबीज को, आप किसी भी एज में दे सकते हो, इवन खुद भी खाने के लिए इसको प्रेफर कर सकते हो। और अगर आपको चाहिए तो इसका लिंक मैं आपको दे दूंगी। ये आज की पूरी वीडियो का सबसे मस्ट बाय प्रोडक्ट है, सच्ची कह रही हूँ। इतना अच्छा है कि मेरे मुंह से इसकी तारीफ रुकने नहीं वाली है। ये बहुत, और इसके अंदर ना एक नहीं कई सारे फ्लेवर्स अवेलेबल है। मुझे पता था कि मैंने यूज किया है, तो इसमें बहुत सारे फ्लेवर्स अवेलेबल है, आप चाहो तो चेक कर सकते हो। इसके अंदर चॉकलेट था, पाइनएप्पल था, मैंगो था, ये स्ट्रॉबेरी मंगाया मैंने तो कि वासु को स्ट्रॉबेरी पसंद है। बाकी आपको चाहिए तो मैं लिंक सारे के सारे आपको दे दूंगी, आप चेक कर लेना और डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हो। बाकी इसके अलावा और भी किसी प्रोडक्ट का लिंक चाहिए हो तो वो भी आपको मिल जाएगा। बस आज के जो पार्सल की अनबॉक्स करी, मुझे टू बी ऑनेस्ट सच्ची में इसकी पैकेजिंग और स्मेल बहुत गंदी लगी। ये मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड नहीं करूंगी आप खरीदो। बाकी सारी चीजें बहुत अच्छी है, बहुत। और नेक्स्ट वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और कमेंट कर देना। मैं आप लोगों के सपोर्ट के लिए यहाँ पे वीडियोस बना रही हूँ कि आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे। आई होप आप लोगों को मेरा कंटेंट पसंद आए और आप मुझे ऐसे सपोर्ट करते रहे।